तो अस्सलामुअलैकुम, ये देख लें। ये पबजी हमने उसी कंप्यूटर के अंदर जो हमने बिल्ड किया था उसके अंदर सिर्फ हमने 2 GB का ग्राफिक कार्ड डाला है और 2 GB रैम और डाली है। और ये एल प्लेयर देख लें, इसके अंदर पबजी स्मूथ चल रही है। मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा। और ये हमारा माउस देख लें, और ये VIP माउस। तो ये वही कंप्यूटर है जो आपके सामने अपग्रेड किया था। इसके अंदर सिर्फ 2 GB का ग्राफिक कार्ड डाला है। और ये देख लें, इसके अंदर 120 FPS का भी ऑप्शन आ रहा है। तो गेम बिल्कुल स्मूथ है। मैं अगली वीडियो में आपको गेम प्ले भी करके दिखाऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो।